मिस्टर साकिब, गुड मॉर्निंग। आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है साकिब जी, कृपया करके बात कर लीजिए। शायद किसी को अर्जेंट बात करनी होगी आपसे, क्योंकि बहुत ही देर से कॉल कर रहा है सुबह से। मिस्टर साकिब, प्लीज पिकअप द कॉल जी। साकिब जी, और आपके पापा जी कब से आपको उठा रहे हैं, कृपया उठ जाइए ना, ज़्यादा देर तक नहीं सोया जाता है जी। आलसी बन जाइएगा, प्लीज़ उठ जाइए। गुड मॉर्निंग।